ભાવ પૂર્ણ પ્રશ્ન બે નિયત શબ્દો આવશે ઉદ્યમ તો એનો જવાબ આવશે પરિશ્રમ તો વાક્ય બનશે ઉદ્યમ સે સફળતા મળતી હૈ બીજું પ્રકૃતિ જવાબ આવશે સ્વભાવ વાક્ય બનશે સરળ પ્રકૃતિ આપણી એપ્લિકેશનની માહિતી લઈ લઈએ પ્લે સ્ટોર માં જઈને વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશનની એપ્લિકેશન તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ તમને આ રીતનું પ્રેસ જોવા મળશે તે પેજ પર તમે તમારો મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને સેન્ડ ઓટીપી આપી શકો છો સેન્ડ ઓટીપી આપ્યા બાદ પેજ ખુલશે તેમાં એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના પેપરો જોવા મળશે ત્યારબાદ પેજ ખોલતા તમને દરેક ધોરણો જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કર્યા બાદ તમને તેમના વિષયો જોવા મળશે અને કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કર્યા બાદ તેમના પાઠ જોવા મળશે અને કોઈ પણ પાઠ પર ક્લિક કરતા

के कंगन दिए छठो जप माला जवाब जप करने की माला वाक्य बन दादी जी जप माला लेकर मंदिर जाती है सातवी दुख तो जवाब गम अने खेद वाक्य बन किसी स्पर्धा में हारने पर दुख होता है आठवो भुजंग जवाब सांप वाक्य बनजे भुजंग को देखकर ही लोग डर जाते हैं जा खुशी वाक्य हमें देखकर जिनका मन हरखे उसकी घर जाना चाहिए प्रश्न त्रन प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहलू यदि भगवान आपको कुछ मांगने के लिए कहे तो आप क्या मांगना चाहते हैं? तो जवाब आवश्यक यदि भगवान मुझे कुछ मांगने के लिए कहे तो मैं उनसे कहूँगा प्रभु मेरी बुद्धि इतनी तीव्र हो जाए कि कठिन विषय पर भी मैं सरल लगे आपकी कृपया से स्वस्थ शरीर और ऐसी तीक्ष्ण बुद्धि पाकर मैं व्यापार के क्षेत्र में अच्छा यश पाऊं और अपने माता पिता तथा अन्य स्वजनों को किसी तरह का दूध न पहुँचने दू इतना ही नहीं मैं समाज की सेवा करने में भी समर्थ बन सकू और अपने देश को भी कुछ लाभ पहुंचा दूं। इस प्रकार मैं भगवान से अपने परिवार समाज और देश की सुखी बनने का शक्ति और सामर्थ्य मांगूंगा बीजू अच्छे व्यक्ति की संगति से आपको क्या लाभ हो सकते हैं? तो जवाब अच्छे व्यक्ति की संगति से मैं अपनी बुरी आदतें छोड़ सकूंगा मेरा चरित्र अच्छा बनेगा मेरे विचार अच्छे बनेंगे मेरी बुद्धि अच्छी बनेगी मैं समय का सदुपयोग करूंगा दुर्व्यसनों में धन और शरीर की बर्बादी होती है अच्छे व्यक्ति की संगति मुझे इस बर्बादी से बचाएगी इससे मुझे अपना निर्धारित लक्ष्य के और बढ़ने की प्रेरणा मिलेगी सभी बधाई को दूर करने के उपाय मिलेंगे जीवन में सुख शांति रहने का तरीका मिलेगा इस प्रकार अच्छे व्यक्ति की संगति हर तरह से मेरे लिए वरदान सिद्ध होगी त्रीजो लोग धर्म के नाम पर कौन कौन से आडंबर करते हैं तो जवाब आवश्य, लोग धर्म के नाम पर दाढ़ी बढ़ाते हैं सिर पर जटाजुट रखते हैं, तरह तरह के तिलक करते हैं अलग अलग तरह की मालाओं से जप करते हैं गले में तरह तरह की मालाएं धारण करते हैं धर्म के नाम पर लोग देव देवताओं की भूख के नाम पर तरह तरह के व्यंजन बनाकर उनके सामने रखते हैं। भगवान पर सोने चांदी के आभूषण चढ़ाते हैं। धर्म के नाम पर कई कई पशुओं की बोल भी दी जाती है इस प्रकार धर्म के नाम पर लोग अनेक प्रकार का आडंबर करते हैं चौथो लोग किन किन कारणों से भीख मांगते हैं तो जवाब आवश्यक कुछ लोग जीविका का कोई साधन न होने पर मजबूर होकर भीख मांगते हैं। बीजो अवसर कुछ लोग भूकंप बाढ़ या आदि में सब कुछ नष्ट हो जाने पर भीख मांगते हैं कुछ लोग अपाहिज हो जाने पर पेट भरने के लिए भीख मांगते हैं चौथो गुंडे बदमाश लोग बच्चों का अपहरण कर, कर उनको अपाहिजित देते हैं तब वे बच्चे उन दृष्टों के लिए भीख मांगते है पांचवा कामचार और बेशरम लोग मेहनत करके बच्चे के, के लिए सहकार बन जाते हैं थैंक यू